अमेज़न के घने जंगलों में एक रहस्यमय वृक्ष था जिसका नाम द ब्लैक सोबिस ट्री था। कहा जाता है कि जो भी इसके पास जाता गायब हो जाता। एक खोजकर्ता इसकी सच्चाई जानने के लिए जंगल में उतरा। जैसे ही उसने पेड़ को छुआ, जमीन हिलने लगी और काले धुएं से एक विशाल एनाकोंडा निकला जिसकी आंखें लाल थी। वह वहां से तुरंत भागा, लेकिन पेड़ की जड़ें उसकी टांगों को जकड़ने लगी। अचानक जंगल में गूंजती आवाज सुनाई, तूने श्रापित वृक्ष को छुआ है, अब तेरा अंत निश्चित है। और कुछ ही सेकंड में उस व्यक्ति की मौत हो गई। क्या आप अमेज़न जंगल की सफर करना चाहते हैं? कमेंट में जरूर बताएं।